बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से ये दो टेडी हमारे पास अवेलेबल है जिनकी एज अराउंड 4 महीने से 5 महीने के बीच में है। माशाल्लाह से इनकी आप साइज़ चेक कर लें कितने प्यारे हैं, और उसके अलावा कलरिंग चेक करें। ये सिंपल है, फुल वाइट है, और ये थोड़ा कजला है, इसको थोड़ा आंखों के ऊपर जो है एक निशान है। और आपको मैं नीचे इसको बिठा के भी दिखाता हूँ। नीचे बिठाएं, इनकी हाइट देखें माशाल्लाह कितनी छोटी है, और ये ओरिजिनल ब्रीड है। जिसको भी चाहिए काइंडली कमेंट्स करें, और ये पेयर दोनों मेल है अवेलेबल है।